आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले कि किस तरह से विंडो और डोर के बॉर्डर जो है वो प्लास्टर किए जाते हैं और इनके लिए क्या क्या टेक्निक इस्तेमाल की जाती है, आइए चल के देखते हैं। विंडो और डोर के बॉर्डर प्लास्टर करने के लिए सबसे पहले जो है मसाला तैयार किया जाता है और इस मसाले के लिए सबसे पहले जो है रेत, सीमेंट और पानी के मिक्सचर को तैयार किया जाता है। इसमें 4 हिस्से रेत और 1 हिस्सा जो है वो सीमेंट का इस्तेमाल किया जाता है और इसको पानी में मिक्स करके एक प्लास्टर जो है वो तैयार किया जाता है। बॉर्डर को प्लास्टर करने से पहले इसको अच्छे तरीके से तैयार किया जाता है ताकि पानी लगाया जाता है ताकि बाद में इस आने वाला मटेरियल जो है वो अच्छे तरीके से चिपक जाए। और इसके बाद बॉर्डर को प्लास्टर करने के लिए बॉर्डर को अच्छे तरीके से मसाला लगाया जाता है और इसको अच्छे तरीके से लेवल किया जाता है। अच्छे तरीके से मसाला डालने के बाद इसको चपटी की मदद से लेवल किया जाता है जिससे जो है पूरा बॉर्डर जो है एक लेवल में आ जाता है। उसके बाद खाली जो हिस्से होते हैं उन पे मसाला लगाया जाता है ताकि इसमें किसी भी किस्म के सुराख ना रहे और ये अच्छे तरीके से कवर किया जाता है। बॉर्डर पे एक दफा अच्छे तरीके से मसाला लगने के बाद लेवल और इसको लेवल किया जाता है और इसको लेवल करने के बाद जो है अगर दोबारा सुराख नजर आए तो उसको दोबारा मसाले की मदद से भरा जाता है और उसको दोबारा लेवल किया जाता है जिससे पूरा प्लास्टर जो है प्लास्टर और इसके जो लेवल है वो एक जैसे रहते हैं। घर बनाने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस लेबर का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस लेबर है तो इससे आपका टाइम भी बचेगा और काम में फिनिशिंग भी अच्छे तरीके से आएगी। बॉर्डर को जितना ही अच्छे तरीके से प्लास्टर किया जाएगा उसकी लेवल उतनी ही ज्यादा अच्छी आएगी और दिखने में भी बॉर्डर जो है वो खूबसूरत नजर आएगा। बॉर्डर की फिनिशिंग के लिए बॉर्डर को अच्छे तरीके से दिखने के लिए सबसे पहले जो है इसको अच्छे तरीके से चपटी की मदद से लेवल किया जाता है। चपटी की मदद से लेवल करने के बाद इसको लकड़ी की मदद से इसको फिनिशिंग की जाती है और इस पे अच्छे तरीके से मसाला लगाया जाता है जिससे बॉर्डर जो है दिखने में भी खूबसूरत नजर आता है। बॉर्डर का ऊपर वाला हिस्सा प्लास्टर करने के बाद अब बारी आती है साइड वाले हिस्सों की प्लास्टर करने की जिसके लिए उसको वैसे ही किया जाता है जिस तरह से ऊपर वाले हिस्से को प्लास्टर किया जाता है। इसको प्लास्टर करने के लिए सबसे पहले जो है इस पे अच्छे तरीके से पानी लगाया जाता है। पानी लगाने के बाद जो है इसको इसके ऊपर मटेरियल लगाया जाता है और इसको जो है मटेरियल लगाने के बाद इसको चपटी की मदद से लेवल किया जाता है। याद रहे इसका हर एक हिस्सा लेवल में होना चाहिए और अगर प्लास्टर का एक एक हिस्सा लेवल में होगा इससे हर चीज़ दिखने में खूबसूरत नजर आएगी।